हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। ये देखिए 4 बजे की चाय मेरी हो रही है हॉस्पिटल के कैंटीन में। और ये मैंने साथ में नाश्ता भी मंगाया है। और ये है मेरी चाय और ये नमकीन एंजॉय करेंगे। ये दिन आ गए हैं। अभी हस्बैंड का गोल ब्लैडर का ऑपरेशन हुआ है तो हॉस्पिटल में ही है। अभी 3-4 को छुट्टी मिलेगी तो चलिए एंजॉय करते हैं अपना बढ़िया सा चाय और नमकीन।